हेलो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे और आपकी दुआओं से हम भी ठीक है। आज हम आई हुई हूँ मैं अपनी बड़ी नानी की तरफ और नबिया वगैरह, तो आज अपने पापा के साथ गए हुए थे दफ्तर और कुछ इंजॉय करने घूमने फिरने, तो इंशाल्लाह उनसे तो शाम को मुलाकात होगी या हो सकता है कि आई थिंक कल हो, क्योंकि आज तो हम रुकेंगे। तो ये पीछे लैबा खेल रही है, हसन है, और अभी हम आपको तोतों की वीडियो भी दिखाते हैं। तोते इतने प्यारे से हैं ना, और वो मेरे लिए भी लाया है भांजा मेरा, तो वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। मामी मुन्ना हम बहुत इंजॉय कर रहे हैं। मामी मुन्ना इधर देखें, बड़ा मजा आया। हमने पहले बदमक्खन खाया, फिर डोनट खाया, अब कॉफी पी। भैया ये देखो हम खाना खा रहे हैं, फुल इंजॉय कर रहे हैं, हमें बहुत मज़ा आ रहा है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हम घर आ गए हैं और अभी थोड़ी देर पहले आए हैं, तो अभी हम हाँ ज़ैनब कैसी हो, मीरब कैसी हो? तुम लोगों को मैंने बहुत मिस किया, और तुम्हारी इनकी मौसी है, इनकी मौसी लगती है और मेरी नंद लगती है, बड़ी नंद जो भी है खाला लगती है, और मेरी बड़ी नंद लगती है। हम उधर गए थे और अभी हम आए हैं, बहुत मज़ा आया। हाँ ऊपर अभी सबको दिखाते हैं, आपको भी दिखाते हैं और आपको भी दिखाते हैं, और बहुत मज़ा आया। तुम लोगों को मिस किया मैंने बहुत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मामी मुन्ना बाहर गई हुई थी, खाला के घर गई थी मामी। हाँ, और मामी लाई है लव बर्ड, ये देखें, ये देख सकते हैं, ये लव बर्ड। एक मिनट, यहाँ से सही से नहीं नज़र आ रहे दूसरे। तो आपको क्या मिला? ये एक मिनट, ये है बहुत प्यारे से लव बर्ड। तो कहाँ से लाई? ज़ैनब ये लव बर्ड हाँ प्यारे हैं ना, ये लो। मामी के भांजे ने उनको गिफ्ट किया, लेकिन मामी ये पिंजरा नहीं लेके आए हैं। ये क्या है? तो इसको खुशी होती है। ये है दुआ मेरे मामू अली। अभी हम लोग शॉप पे गए हैं, पीछे से आगे मामी वगैरह, बड़ी मामी, मामी मुन्ना और नानो गए हुए थे खाला के घर। तो यहाँ पे जब मामी लाई हैं तो सारे बच्चे खुश हो गए। अभी अंदर जाके मिलते हैं लाइबा वगैरह से। ये आ गई हमारी लाइबा मैडम। तो हमने 2 दिन से इस वजह से व्लॉग नहीं बनाया क्योंकि मामी गई हुई थी। यहाँ पे ये रामूसा भी, और ये भी चली गई थी। नहीं, ये तो यहाँ पे ही थी, ये घर पे ही थी, वो चला गया था। किधर गया? और ये रही लाइबा, लाइबा, और ये देखो, लगा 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 लगा। यहाँ पे लाइबा बन रही है हीरोइन। ऐसे नहीं उठाया जाना, खाना खाने दो। गंजो गंजो पे सुनती है। ये लोग खुश हो रहे हैं इनको देख देख के। ये कितना प्यारा है ये। यहाँ से इसकी पूंछ बाहर आई हुई है। हाथ लगाएं? नहीं, हाथ भी नहीं लगाना चाहिए। अभी हम लोग चलते हैं, हम लोग जा रहे हैं ऊपर, पता नहीं क्या काम करना है। उमर ने मुझे बोला है कि आप भी आ जाओ, ऊपर चलते हैं। मामू अली ने बोला है। अभी हम लोग आ गए ऊपर। सारे यहाँ पे कबाड़ खाना पड़ा हुआ है, ये देखेंगे ऊपर से। अभी शाम का टाइम हो रहा है। ये क्या है उमर? ये किस काम के लिए? वो तोतों के नीचे रखने जैसे पोटी वगैरह करेंगे तो गंदा। और
यहाँ से अभी हम चलते हैं नीचे। मैं काफ़ी बारी देखा है कि ना वो वाली जो जगह है ना, यहाँ जहाँ पे लाइट आ रही है, ये पता नहीं कौन सी जगह है। इसके कितने साल हो गए जब से हम आए, तब से यहाँ पे पता नहीं कौन सी पार्टी होती रहती है। लाइट ऑन कर दिया। क्यों? उमर चूहा निकल आएगा बीच में से। चूहा नीचे है। किधर नीचे है? तेरे मुंह के अंदर। ये इधर से लकड़ी लेनी है। मैं तो जा रही भाई, मुझे डर लग रहा है। अभी हम लोग जा रहे हैं दोबारा से नीचे। मेरा ध्यान कैमरे पे नहीं है, बस मैं नीचे उतरने पे गौर कर रही हूँ क्योंकि सीढ़ियाँ भी ऐसी, मुझे बड़ा डर लगता है इनसे। मेरा दुपट्टा फंस गया। और ये तोते प्यारे हैं, कितने प्यारे हैं तोते। ये अपनी गाड़ी पे जा रहे हैं। किक मारो orhan, किक मारो, किक मारो, किक मारो। और तेरी किक मारता था। और ये लाइबा क्या कर रही थी? ओए तेरी ऐसी कि तैसी। लाइबा बच्चे खुश होगी। चल जा जा, चली जा, चली जा, चली। ये रहे चंदा मामा दूर के। नहीं इस तरह ना रखो। ऐसा लग रहा है कि लाइट है, लाइट लगी हुई है और ये लाइट रोशन कर रही है। इधर भी ऊपर का रंग दे। तो क्या जूम हुआ है कैमरा? नहीं, जूम हो गया। ये क्या हो गया? कोई नहीं, हम ऐसे ही देख लेंगे। इसको थोड़ा छोटा नहीं करना पड़ता। आज के लिए इतना काफ़ी है क्योंकि मैं हमारे थक चैनल चुकी को हूँ। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। अल्लाह अल्लाह हाफिज़।